हेलो एंड वेलकम टू किचन विद EineQ। आज मैं आपको बहुत ही सिंपल रेसिपी बताऊंगी nachos घर में बनाने के लिए। You can have them with salsa, which I've made in my video before. Please look at the info card and also it's in the description box below. मैं nachos बनाऊंगी रोटी से, जो कि बची हुई है आपकी रात की या दोपहर की। मेरे पास यहाँ पे 4 रोटियाँ हैं, इनको हम कट करेंगे and we'll bake them in the oven. So let's start our recipe. मैंने ये 2 रोटियाँ ली हैं, इसके 3 लेंथवाइज हिस्से करेंगे। इस तरह से अब हर हिस्से की हम ट्रायंगल्स काट लेंगे। इस तरह से so you'll get nacho shaped triangles. It's very easy. Basically rectangles को triangles में आप काट लेंगे। Put them in a bowl और इसी तरह से बाकी सारे भी बनाते जाएं। अब ये रोटियां आपकी तैयार हैं, ट्रायंगुलर पीसेस में कटी हुई। इसके अंदर थोड़ी सी स्पाइसेस हम ऐड करेंगे। आई एम गोइंग टू ऐड 1/4 टीस्पून ऑफ सॉल्ट, 1/4 टीस्पून रेड पेपर और 1/4 टीस्पून हल्दी। साथ में ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून्स ऑफ ऑलिव ऑयल और एनी वेजिटेबल ऑयल जो भी आपके पास है, ताकि वो क्रिस्प अप हो जाए ओवन में नाचोस। इसको अच्छे से मिक्स कर लें। Nachos are now ready to go into the oven. इनको मैं एक बेकिंग ट्रे में रखूंगी। इसको स्प्रेड आउट कर लें। You can even take a bigger baking tray. I feel कि इसमें it's fine. इसको थोड़ी देर आप बेक करेंगे at 200 degrees C for 5 minutes and then इसको बीच में आप बेसिकली फ्लिप ओवर कर दें ताकि हर तरफ से ये क्रिस्पी हो जाए nachos. So we'll put this in the oven for around 4 to 5 minutes at 200 degrees C. ये है रेडी हमारे स्पाइसी nachos with salsa. Please do have a look in the description box for the recipe. nachos को ओवन में आप 5 minutes के बाद टर्न ओवर करें ज़रूर। It's going to take about 8 to 10 minutes. Please be careful कि साइड से बर्न ना हो जाएं। जो आपकी ट्रे हैं उनको पलटते रहें ताकि अच्छी तरह से क्रिस्प थ्रू हो जाएं and you'll get a very crispy nacho texture जैसे ये है, बिल्कुल फ्लेकी और मज़े का nachos का texture हुआ हुआ। Look at this. So I hope you'll enjoy making this and sharing with your family. Please do remember to like and subscribe to my channel. I really appreciate your support. Thank you so much for watching.